Namaskar, Adab, and a very good evening to all you ladies and gentlemen present here. My name is Ritu, and on behalf of Imoha Elder Care, it's my proud privilege and pleasure to extend a very warm welcome to each and every one of you present here. So thank you so much for taking out your valuable time and for joining us today in this Elder Hour at 7:25 p.m. in our first Grand Elders first ever festival. So aap sabka swagat hai is shaam mein mehfil mein aur main ummeed karti hoon ki ye aapki shaam bahut hi sundar aur melodious rahegi. Isi ke sath aaj sangeet ki mehfil ko main kuch is tarah se bayan karna chahungi. So namaskar, aadab, a very good evening to all you ladies and gentlemen present here. My name is Ritu, and on behalf of Imoha Elder Care, it's my proud privilege and pleasure to extend a very warm welcome to each and every one of you present here. Thank you so much for taking out your valuable time for this Elder Hour at 7:25 p.m. sharp every day. And thank you for being a part of our Grand Elders First Festival. So aap sabka, main swagat karti hoon इस शाम में महफिल में. मैं उम्मीद करती हूँ कि यू विल हैव अ ब्यूटिफुल इवनिंग फिल्ड विद मेलोडियस रिदम्स ऑफ म्यूजिक. इसी के साथ आज संगीत की महफिल को मैं कुछ इस तरह से बयां करना चाहूंगी. तमन्ना छोड़ देते हैं, इरादे छोड़ देते हैं, चलो एक दूसरे को फिर से आधा छोड़ देते हैं. अधर आंखों में मंजर आज भी वैसे का वैसा है, इधर हम भी निगाहों को तरसता छोड़ देते हैं. हम ही ने अपनी आंखों से समंदर तक निचोड़े हैं, हम ही अब आजकल दरिया को प्यासा छोड़ देते हैं. हमारा कत्ल होता है मोहब्बत की कहानी में, या यूं कह लो कि हम कातिल को जिंदा छोड़ देते हैं. हम ही शायर हैं, हम ही तो गजल के शहजादे हैं, तारूफ इतना देकर बाकी मिसरा छोड़ देते हैं. सो इसी के साथ मैं स्वागत करना चाहूंगी निजामी बंधु ब्रदर्स का. सो निजामी बंधु इज अ ट्रायो कवाली ग्रुप विच कंप्राइजेस ऑफ उस्ताद चांद निजामी, son of late Ustad Mahmood Nizami, Shadab Faridi Nizami and Shorab Faridi Nizami, fame of Fun Fayak Fun and Bajrangi Bhaijaan. They have a history which is rich, radiant and imperial as far as workmanship, and this gathering is 7 centuries old. They belong to a legendary and glorious Sikandar Gharana, which has been known to have produced some magnificent and standout singers. As of late, they have performed in Jaane Khusro celebration in New Delhi in the year 2003. They have been to USA, France, Canada, Germany, England, Iran, West Indies, etc. And as of late, they have performed at Sharad Festival and at Wonders and the Morocco Festival. They perform at Hazrat Nizamuddin Aulia before they appear is the most essential execution for them. In 2011, in the blockbuster motion picture Rockstar by Imtiaz Ali, Qawwali was taken for a motion picture's piece. This appearance and acknowledgement was just only a showcase of how even this type of craftsmanship can convey some variation to the motion picture and also to our lives. They are ascribing the endeavors to advance Qawwali as well as to spread messages of God through shayari and kalams in their Qawwali. Isi ke saath main Nizami Brothers ka bahut bahut swagat karti hoon Imoha Elder Care mein aur is Elder Hour mein. So thank you so much for joining us here, and ab main Nizami Brothers ko hand over karna chahungi. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल. मैं चांद निजामी, मेरे ग्रुप का नाम निजामी बंधु हम आपके दरमियान हैं. आज बहुत खुशी का मौका है और बहुत अच्छा मुझे लग रहा है, और मैंने बहुत से प्रोग्राम किए हैं पूरी दुनिया में, लेकिन आज मुझे
ये प्रोग्राम करके बहुत बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि ये एक बहुत खास प्रोग्राम है जो हिंदुस्तान में पहली बार इस नाम से कोई प्रोग्राम हो रहा है, जिसका नाम है एल्डर फर्स्ट फेस्टिवल। यानी जितने हमारे बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, जितने हमारे बुजुर्ग बड़े हैं, आज हम उनको कवाली सुनाएंगे और उसके बाद वो हमें अपना आशीर्वाद, अपनी दुआएं और अपना अपनी शफ़क़त हमें वो देंगे। तो आज हम बहुत खुश हैं और मैं जितने भी बुजुर्ग हैं, जो हमारे बड़े हैं, वो जहाँ भी हैं, जो देख रहे हैं इस प्रोग्राम को, उनसे मेरी गुजारिश है कि वो ज़रूर देखें इसको, पूरे प्रोग्राम को मेरे, क्योंकि मैं लाइव आ रहा हूँ। और जितने बुजुर्ग हैं, मैं एक बार फिर कहूँगा, क्योंकि मेरा ताल्लुक हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया हज़रत अमीर खुसरो के दरबार से है, एक बहुत बड़े सूफी संत जो आपने नाम सुना होगा, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया हज़रत अमीर खुसरो, उनसे उनके दरबार से हमारा ताल्लुक है। तो आज मैं अपना एक ख़ास प्रोग्राम, जिसमें मैं कुछ सूफियाना, कुछ धार्मिक और कुछ ऐसे आशार जिससे लोग खुश हो जाएं, क्योंकि कोई कहता है कि बहुत महंगाई है, मैं कहता हूँ कुछ भी महंगा नहीं, सब सस्ता है। अगर महंगी हो तो सिर्फ एक चीज, जिसका नाम है मुस्कुराहट। अगर मुस्कुराहट आदमी के चेहरे पे आ जाए तो समझ लीजिए इस दौर में बहुत बड़ी बात है। तो मैं एक बारी फिर आपके आशीर्वाद लेकर ये प्रोग्राम शुरू कर रहा हूँ, जिस प्रोग्राम फेस्टिवल का नाम है एल्डर फर्स्ट फेस्टिवल। और ये बुजुर्गों का, जो मेरे बड़े हैं, जो मेरे जितने भी बड़े हैं और जितने भी मेरे बड़े हैं, एल्डर फर्स्ट फेस्टिवल जो करा रहे हैं, उनसे भी मेरी गुजारिश है कि वो इमोहा। तो लीजिए, इसके साथ में सबसे पहले उस ऊपर वाले का नाम लेकर अपने प्रोग्राम का आगाज कर रहा हूँ, और आप सब बड़े, जितने मेरे बड़े हैं और छोटे हैं, उन सबको इजाजत चाहता हूँ। थैंक यू। जब ना था ये जमीन, जब ना थी ये जहाँ, जब ना
ਦਾ ਏਕ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਹਕੀਕਤ ਕੋ ਕਿਆ ਕੋਈ ਝੁਟਲਾਏਗਾ अंदाज है जो आपके सामने पेश कर रहा हूँ सब तेरे सब तेरे सब तेरे सब का तू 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 के अल्लाह तू बेहतर जाने है आमाल तो सारी दुनिया के अल्लाह तू बेहतर जाने है आमाल तो सारी दुनिया के अल्लाह तू बेहतर जाने है आमाल तो सारी दुनिया के अल्लाह तू बेहतर जाने हर फूल की रंगत समझे है हर कली की खुशबू जाने है लीजिए एक हजरत अमीर खुसरो का बहुत फेमस कलाम मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ छाप तिलक सब छीनी मुंह से नैना मिला के मैं अपनी भूल गई
मैं अपनी भूल गई। कबीरदास जी कहते हैं, समाज फरमाइए, कबीरदास जी कहते हैं, साजन हम तुम एक हैं, साजन हम तुम हम तुम एक हैं, साजन हम तुम एक हैं, कहन सुनन को दो। साजन हम तुम एक हैं, कहन सुनन को दो। साजन हम तुम एक हैं, कहन सुनन को दो। अरे मन से मन को तोलिए, तो दो मन का भाव ना हो। तो छाप तिलक सब मेरे मुंह से नैना मिला के। मिलाने के अलग अलग अंदाज पेश कर रहा हूँ। एक पंजाबी का बाबा बुल्ले शाह का शेर याद आ गया, मोसे नैना मिला के। मोसे नैना मिला के मजनू नूर लाशिके दे, वे तेरी लैला रंग दी काली। मजनू नूर लाशिक केंदे, वे तेरी लैला रंगी काली। और जिठा जवाब मिया मजनू, वे तेरी अख नहीं वेखण वाली। मजनू वे तेरी अख नहीं वेखण वाली। मजनू ने जवाब दिया कि कुरान शरीफ दे मरखद जिथे वे उठे लिखी हुई स्याही काली। अरे बुलिया जिथे दिल अलिया, उठे की गोरी और की काली। नैना मिला के मोते नैना मिला के मोते। नैना मिला के मैं उनकी आंखों से ढलती शराब पीता हूँ। उनकी आंखों से ढलती शराब पीता हूँ। और गरीब हो के भी महंगी शराब पीता हूँ। गरीब हो के भी महंगी शराब पीता हूँ। शराब दुनिया की पीना हमारा काम नहीं। शराब दुनिया की पीना हरी हर चुड़िया
गोरी गोरी मैया भैया पकड़ हरी ली आप तो सैया बने मनमोहन। क्या बात। हजरत अमीर खुसरो कहते हैं कि आप तो सैया बने मनमोहन। देखिए कबीरदास जी क्या कहते हैं, वो कहते हैं, कहते हैं जिसको श्याम वो आनंद कंद है और जग में उसी के धर्म की फैली सुगंध है। कहते हैं जिसको श्याम वो आनंद कंद है, जग में उसी के धर्म की फैली सुगंध और लीला रचाने वाला वही कृष्ण चंद है। 36 राग रागनी मुरली में बंद है, हमको तो मुरली वाले की मुरली पसंद है। निजाम के बल बल जई हुजूरो निजाम के अरे बल बल जई हुजूरो निजाम के बल बल जई बल बल जई हुजूरो निजाम के बल बल जाइए हुजूरो निजाम के बल बल जाइए हुजूरो आप जानते हैं कि हम लोगों ने कई फिल्मों में गाया है आप लोगों की दुआओं से। एक फिल्म आई जिसका नाम था रॉक स्टार, उसमें कव्वाली थी कुन फायकुन। तो
मैं आपके सामने वो पेश कर रहा हूँ। और उस फिल्म की शूटिंग, जैसा कि आप जानते हैं कि हजरत निजामुद्दीन औलिया के दरबार में ही वहीं उनकी उस फिल्म की शूटिंग होती है, और वहीं मैं रहता हूँ, वहीं मेरा छोटा सा गरीब खाना है। तो लीजिए फिल्म रॉक स्टार की कव्वाली, जो बहुत ही सूफियाना कव्वाली है, बहुत खूबसूरत कव्वाली है, मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। और उसके बाद मैं एक बहुत मशहूर आइटम है मेरे रश्के कमर, मैं वो भी पेश करूंगा। पहले ये सूफी कव्वाली कुन फयकुन पेश कर रहा हूँ। हालांकि आपकी दुआ से कई फिल्मों में, फिल्म रॉक स्टार में, फिल्म बजरंगी भाईजान, फिल्म यहाँ में, अब एक फिल्म हमारी लेटेस्ट आ रही है इंशाल्लाह, जिसका नाम है आजमगढ़। तो लीजिए मैं रॉक स्टार फिल्म की कव्वाली पेश कर रहा हूँ। थैंक यू। वैसे तो आप लोग माशाल्लाह सब पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि ये कुन फयकुन की मीनिंग बता दूं, क्योंकि ये अरबी का लफ्ज़ है। कुन फयकुन जो है ये अरबी का लफ्ज़ है, और इसके मीनिंग बहुत खूबसूरत है। कुन फयकुन की मीनिंग है हो जाना। कुन फयकुन की मीनिंग क्या है? हो जाना। जैसे कि आज आप हमारे हो गए और हम आपके हो गए। तो लीजिए पेश कर रहा हूँ मैं, और जितने हमारे बुजुर्ग जो हमारे बड़े हैं देख रहे हैं, जो फेस्टिवल का नाम है एल्डर फर्स्ट फेस्टिवल, उन सबका मैं आशीर्वाद और दुआ चाहता हूँ। तो लीजिए पेश कर रहा हूँ मैं फिल्म रॉक स्टार की कव्वाली कुन फयकुन। वो ही
ने फाया पुनु कुन सदा कल्ला अली अली रंग सजना सवेरा तेरा रंग बरसे गजरा अंधेरा तेरी जल्दी लो सजना सवेरा तेरा रंग बरसे गजरा अंधेरा तेरी जल्दी लो कतरा मिला जो तेरे दर पर से ओ मोला मोला sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam mujh pe karam sarkar tera arz tujhe kar de mujhe mujhse अब मुझको भी हो दीदार मेरा कर दे मुझे मुझसे ही रिहा मुझसे ही रिहा मन के मेरे ये भरूं कच्चे मेरे ये करूं लेके चले हैं कहां मैं तो जानूंगा हाँ लीजिए मैं चाह रहा था कि एक दो कलाम छोटे छोटे
जो कि सूफी कवाली भी है और फिल्म में भी आई है, तो मैं 5-5 मिनट के लिए पेश कर रहा हूँ फिल्म जोधा अकबर की कवाली, ख्वाजा मेरे ख्वाजा। उसके बाद फिर एक सूफी कवाली और पिया हाजी अली, फरमाशें तो बहुत सी हैं, भर दो झोली मेरी है मोहम्मद, और सांसों की माला में, और एक फरमाश जो मैंने कहा था मेरे रश्के कमर, क्योंकि टाइम थोड़ा मैं जल्दी जल्दी सुना रहा हूँ इसलिए। तो लीजिए ख्वाजा मेरे ख्वाजा, फिल्म जोधा अकबर की कवाली पेश कर रहा हूँ आपके सामने। जितना भी रश्क करे बेशक तू कम है मेरे ख्वाजा, जितना भी रश्क करे बेशक तू कम है मेरे ख्वाजा, तेरे कदमों को मेरे रहनुमा नहीं छोड़ना गवारा। ख्वाजा मेरे ख्वाजा, दिल में समा जा समा जा, शाह का शाह का दुलारा।
ख्वाजा मेरे ख्वाजा ख्वाजा मेरे ख्वाजा जिनका आस्थान ख्वाजा मोहिउद्दीन चिश्ती जिनका आस्थान राजस्थान अजमेर में है। एक शेर मैं आप सबकी तरफ से कह रहा हूँ, जितने मेरे बुजुर्ग हैं जितने बड़े हैं उनकी तवज्जो चाहता हूँ। ख्वाजा मेरे ख्वाजा और सच्चाई पेश कर रहा हूँ। ख्वाजा मेरे ख्वाजा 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 मेरे ख्वाजा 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 संसार की सुंदर नगरी में वलियन के राजा रहते हैं। संसार की सुंदर नगरी में वलियन के राजा रहते हैं। संसार की सुंदर नगरी में वलियन के राजा रहते हैं। उस देश की सज धज क्या कहिए, उस देश की सज धज क्या कहिए, जिस देश में ख्वाजा रहते हैं। ख्वाजा मेरे ख्वाजा मेरे ख्वाजा में समाजा शाह का शातू अली का दुलारा। थैंक यू। लीजिए, क्योंकि ये सूफी कवाली और धार्मिक कवाली भी आपने सुन ली, अब मैं चाहता हूँ कि कुछ अशार ऐसे हों, कुछ शेर ऐसे हों कि जिसमें थोड़ा बहुत आप हंस लें, हम भी खुश हो जाएं, क्योंकि आपका आशीर्वाद हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। जितने भी छोटे हैं उनके लिए बड़ों का आशीर्वाद बहुत ज़रूरी है। तो लीजिए, मैं एक गज़ल, पुरानी गज़ल है, उस्ताद नुसरत फ़तेह अली खान साहब ने गाई है, मेरे रश्के कमर, मैं पेश कर रहा हूँ। ये भी बड़ा शॉर्टकट पेश करूँगा आपको, तवज्जो। और इसी में मैं ऐ मेरी ज़ोरा ज़मीं जो कव्वाली है वो भी पेश करूँगा। दर्दमंद मिलते हैं। इस शेर को सुनाने का मेरा कुछ मकसद है। सैकड़ों दर्दमंद मिलते हैं और काम के लोग चंद मिलते हैं। सैकड़ों दर्दमंद मिलते हैं और काम के लोग चंद मिलते हैं। जब मुसीबत का वक्त आता है तो सबके दरवाजे बंद मिलते हैं। जब मुसीबत का वक्त आता है सबके दरवाजे बंद मिलते हैं। जितने भी बुजुर्ग हमारे हैं, बड़े छोटे भी सुने और हमारे बुजुर्ग भी सुने, मैं कहना चाहता हूँ बड़ा अच्छा शेर याद आ गया। जो मेरे छोटे भाई हैं वो अपने बुजुर्गों की खिदमत करें और उनका ख्याल रखें, ये शेर सुन लें। ओ बेवफा लोगों से उम्मीद वफा मत रखना,
देखो लुट जाओगे दरवाजा खुला मत रखना, देखो लुट जाओगे दरवाजा खुला मत रखना। और तुमको दुनिया में तरक्की की जरूरत है अगर, तुमको दुनिया में तरक्की की जरूरत है अगर, तो अपने माँ बाप को अपने से जुदा मत रखना, अपने माँ बाप को, अपने माँ बाप को अपने से, अपने से जुदा मत रखना। एक शेर और अर्ज कर रहा हूं कि घेर लेने को मुझे, घेर लेने को हमें, मुझे नहीं बल्कि हमें घेर लेने को हमें, जब भी बलाएं आ गईं तो ढाल बनकर सामने बुजुर्गों की दुआएं आ गईं, ढाल बनकर सामने बुजुर्गों की दुआएं आ गईं, ढाल बनकर सामने बुजुर्गों की दुआएं आ गईं। इसलिए मेरे रसके खमर, मेरे रसके खमर, मेरे रसके खमर, तूने पहली नजर, मेरे रसके खमर, तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा आ गया, मजा आ गया, मेरे रसके खमर, तूने पहली नजर, नजर से मिलाई मजा आ गया, मिलाई मजा आ गया, ओ बर्फ सी गिर गई काम ही कर गई, आग ऐसी लगाई मजा आ गया, ये मेरे रश के कमर। चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं, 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 ये चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं, और मोहब्बत एक से होती है हजारों से नहीं। ओ, लेकिन आपके शेर का जवाब दे रहा हूँ मैं, जी जी, के चांदनी चांद से होगी तो सितारों का क्या होगा, चांदनी चांद से होगी तो सितारों का क्या होगा, के चांदनी चांद से होगी तो सितारों का क्या होगा, चांदनी चांद से होगी तो सितारों का क्या होगा, और मोहब्बत एक से होगी तो हजारों का क्या होगा, एक से होगी तो हजारों का क्या होगा, और बेहिजाबा ना वो सामने आ गए, और जवानी जवानी से टकरा गई, और आंख उनकी लड़ी यूं मेरी आंख से आंख, देख कर ये लड़ाई मजा आ गया, मेरे रश के कमरे जब नजर से मिलाई मजा, ओ और आंख में भी आया हर मुलाकात, और सुर्ख आरज हुए वसल की बात पल, उसने शर्मा के मेरे सवालात पल, उसने शर्मा के मेरे सवालात पल, ऐसे गर्दन झुकाई मजा आ गया, साहब जो आजकल एक बीमारी चल रही है कोरोना, उसके मुतालिक, उसके मुतालिक एक शेर हम कहना चाहते हैं, तवज्जो, कभी तो छटेगा फजा से अंधेरा, कभी तो छटेगा फजा से अंधेरा, और कभी तो छटेगा फजा से अंधेरा, कभी तो छटेगा फजा से अंधेरा, और कभी तो मधुर चांदनी रात होगी, कभी तो मधुर चांदनी रात होगी, और कभी तो छटेगा फजा से अंधेरा, और कभी तो मधुर चांदनी रात होगी, और बहुत जल हटेगा कोरोना का मंजर, बहुत जल हटेगा, आमीन, बहुत जल हटेगा
कोरोना का मंजर बहुत जल्द सबसे मुलाकात होगी मेरे रश के कमल जब नजर से मिला मजा आ गया मजा आ गया मजा आ गया मजा आ गया। कुछ हंसी मजाक का शेर, क्योंकि जो लोग मेरे प्रोग्राम देख रहे हैं मुझे उम्मीद है कि क्योंकि बुजुर्ग भी हैं उसमें वो लोग जरूर चश्मा लगा के मेरा प्रोग्राम देख रहे होंगे, तो एक शेर जो लोग चश्मा लगाए हुए हैं उनके लिए पेश कर रहा हूँ। मजा आ गया कि हमें मालूम है आप किस लिए चश्मा लगाते हैं, क्या बात, ये हंसाने के लिए आपको शेर पेश कर रहा हूँ कि हमें मालूम है आप किस लिए चश्मा लगाते हैं और किया है काम कुछ ऐसा जो ये आंखें चुराते हैं। मजा आ गया ये एक शेर और याद आ गया खासतौर से बुजुर्गों के लिए कि तलवार पुरानी है, जितने मेरे बुजुर्ग हैं वो सुने कि तलवार पुरानी है मगर काट वही है, और आप थोड़े से बूढ़े तो हो गए हैं माशाल्लाह मगर ठाट वही है। मजा आ गया आग ऐसी लगाई मजा आ गया, भगवान ना करे अल्लाह ना करे जो किसी घर में आग लगे, लेकिन शायर का कहने का मतलब कुछ और है कि आग ऐसी लगाई कि मजा आ गया। लेकिन आग के मुतालिक मैं क्या कहता हूँ, हिंदुस्तान के मशहूर शायर मरहूम बशीर बद्र साहब कहते हैं कि लग गई आग मेरे घर में बचा ही क्या है, लग गई आग मेरे घर में बचा ही क्या है, और बच गया मैं तो समझ लो कि जला ही क्या है। कहने को तो कह दूं कि जला कुछ भी नहीं है सच्चाई, मगर यह है बचा कुछ भी नहीं है। के बरखती गिर गई काम ही कर गई आग ऐसी लगाई मजा आ गया के मेरे रश के खबर तूने पहली नजर जी। एक दो मिनट की नहीं, आपके 2 मिनट और लूंगा, उसके बाद मैं दमादम अस्कंदर पेश करूंगा कि कुछ हमारे बुजुर्ग हैं जिनकी फरमाइश है, उनके जमाने की कवाली है, ना तो कारवां की तलाश है, ए मेरी जोरा जबी की फरमाइश है, तो लीजिए पेश कर रहा हूं मैं। कसम खा लूंगा सात जीने की कसम खा लूंगा आज जी भर के पिला दे साकी कल से पीने की कसम खा लूंगा। मैं पेश कर रहा हूँ ए मेरी जोरा जबी कवाली, बहुत फेमस कवाली है ये, तवज्जो। ए मेरी जोरा जबी
मेरी जोरा जबी तुझे मालूम नहीं तू अभी तक है हसी और मैं जवान तुझे कुर्बान मेरी जान मेरी जान जान बाखपन जो तुझ में है कहीं नहीं ये शोकिया ये बाखपन जो तुझ में है और दिलों को जीतने का फन जो तुझ में है कहीं नहीं मैं तेरी आगों में भाग गया दो बोल जाने मन जो मुस्कुरा के बोल दे बोल जाने मन जो मुस्कुरा और दिलों में आज भी सनम गुलाबी रंग जितने भी कपल्स अगर देख रहे हैं ये शेर उनके लिए भी पेश कर रहा हूं मैं हमारे बड़े बुजुर्ग भी देख रहे हैं मुझे उम्मीद है कि जो मेरी उम्र के लोग हैं वो भी देख रहे होंगे और जो नौजवान है वो भी देख रहे होंगे तो शेर पेश कर रहा हूं कि प्यार दोनों में कपल्स से नहीं कह रहा हूं कि प्यार दोनों में हद से ज्यादा है क्या बात है और हम सबका ये इरादा है प्यार दोनों में हद से ज्यादा है और हम सबका ये इरादा है ये देखने वाले देखकर बोले कि एक कृष्ण तो एक राधा है ए मेरी जोर जबी तुझे मालूम नहीं तू अभी तक है हसी और मैं जवान हाँ साहब एक कवाली जो कि उस्ताद नुसरत फतेह अली खान साहब ने गाई है आफरीन आफरीन मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ और उसके बाद लास्ट में दमादम मस्कंदर आफरीन आफरीन हुस्न देता है दावते जलवा पर्दे उड़ उड़ के देखते हैं मुझे कितना बदनाम हो गया हूँ मैं ये लोग मुड़ मुड़ के देखते हैं मुझे हुस्न जाना की तारीफ मुमकिन नहीं हुस्न जाना की तारीफ जाना की तारीफ मुमकिन नहीं आपरी आपरी आप
देखा नहीं खूबसूरत कोई रुकनो जैसे अजंता की मूरत कोई रुकनो जैसे निगाहों में जादू कोई जैसे निगाहों में जादू कोई रुकनो नगमा कोई हुस्न खुशबू कोई नगमा कोई हुस्न खुशबू कोई रुकनो जैसे के खिलता हुआ एक कवल जैसे के खिलता हुआ एक चमन रुकनो जैसे के सूरज की पहली किरण साहब ये शेर खास तौर से जो महिला हैं जो लेडीज हैं उनके लिए पेश कर रहा हूं मैं कि सर से लेकर पांव तक तनवीर ही तनवीर है और जैसे इश्क बोलता है उसकी ये तफसीर है और देखने वाले इन हसीनाओं को कह रहे थे देखकर देखने वाले इन हसीनाओं को कह रहे थे देखकर कि वो मुसव्विर कैसा होगा जिसकी ये तस्वीर है आफरी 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 लीजिए लास्ट में अपना आखिरी आइटम पेश कर रहा हूँ दमादम मस्कंदर और उसमें मैं कुछ अपनी भी जिद्दत पेश करूंगा लीजिए पेश कर रहा हूँ शाबाद कलंदर दमादम मस्त कलंदर सखी शाबाद कलंदर सखी शाबाद कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दम दम दे अंदर हुसैनी लाल कलंदर लालो तालाल कलंदर हिंदली दा महाराज कलंदर ओ अली दा पहला नंबर है अली दा बोलो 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 लाल मोरी पति रखियो भला झूले लाल सेवा में दास की शाबाद कलंदर दमादम मस्त कलंदर सखी शाबाद कलंदर दमादम मस्त कलंदर सखी शाबाद ऊंचा रोला पीरा तेरा
रसता है सांझी सवेरा शाबाज कलंदर दबा दमद कलंदर शाबाज कलंदर आ चार चराग तेरे बलन हमेशा पंजवा में बालन आई बाला झूले लाल शाबाद कलंदर शाबाद कलंदर हे घरियाल देवा निकाल दी साडा पिया घर आया घरियाल देवा निकाल दी साडा पिया घर आया साडा पिया हे शंकर वंडे हे बलबल जावा हे सदके जावा पिया घर हे सदके जावा पिया मैं वारी जावा हे सदके जावा आहे पिया घर आया सानू अल्लाह मिलाया हो हुनो होया फजल कमाल नी सदा पिया घर आया हुनो होया फजल कमाल नी सदा पिया घर आया ए मेरा पिया घर आया ए बल बल जावा ओ बुल्ले शादी से जो प्यारी बुल्ले शादी बुल्ले शादी बुल्ले शादी से प्यारी बुल्ले शादी से प्यारी आए नीम कारण हारे तारी नीम कारण हारे तारी आए अल्लाह मिलाया हुण आई वारी अल्लाह मिलाया हुण साडा पिया घर आया मेरा पिया घर आया ओ लालनी वाडा पिया घर आया ओ लालनी अहे अखियां उड़े कुदिया दिलवा जमाल दा दिलवा जमाल दा अखियां उड़े कुदिया दिलवा जमाल दा आजा परदेसिया वास्ता ए प्यार का आजा आए अखियां उड़े कुदिया दिलवा जमाल दा अखियां उड़े कुदिया दिलवा जमाल दा आजा परदेसिया वास्ता ए प्यार का आजा नित्य खैर मंगा मैं नित्य खैर मंगा सोनिया मैं तेरे दोबारा कोई ओ ओ तेरे पैरा दी आखीर होवे मेरी मेरी दुआ ना कोई और मंगना नित्य खैर Oh
यार शराब तेरे बड़न हमेशा बलुआ में बालन आई बला झूले लालन ओ बलुआ में बालन ओ शाह नजफ ने तो हे अंगी लगाया शाबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर शाबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर सखी शाबाज कलंदर दमादम कलंदर। हाँ साहब, आज की नाइट का बहुत खूबसूरत शेर और आखिरी शेर पेश कर रहा हूँ तमाम महफिल के लिए। ये भी महफिल है जो आप लोग सुन रहे हैं और जो मैं गा रहा हूँ आप सबके लिए। एक शेर पेश कर रहा हूँ मैं कि तुम ना मानो मगर हकीकत है। क्या बात है? तुम ना मानो मगर हकीकत है और इश्क इंसान की जरूरत है। क्या बात है, क्या बात। तुम ना मानो मगर हकीकत है और इश्क इंसान की जरूरत है। और किसकी तारीफ करूं महफिल में, किसकी तारीफ करूं महफिल में, सारी महफिल ही खूबसूरत है। लाल मोरी पट रखियो बला झूले लालन सिंदरी दा सेवन दास की शाबाज कलंदर शुक्रिया, बहुत बहुत नवाजिश, नमस्कार। जितने देखने वाले हैं, जितने हमारे बड़े बुजुर्ग छोटे जितने लोग देख रहे हैं, उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और बड़ों से खासतौर से दुआएं कि वो हमारे लिए हैं और आपके जितने छोटे हैं उन सब के लिए दुआ करें। और छोटों का भी फर्ज बनता है कि वो भी बड़ों के लिए दुआ करें। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। इतने पसंदीदा गाने, कवालियां, सबकी आपने शाम को बिल्कुल जादुई कर दिया। और जैसे हम हमेशा कहते हैं, संगीत जीवन का सबसे बड़ा जादू है और संगीत ही आत्मा की भाषा भी है जो हम सबको समझ में आती है। और ये हमारे जो एल्डर आर की शाम थी, आपको निजामी ब्रदर्स ने इतना जादुई बना दिया इसको और अपने सूफियाना गानों से और कवालियों से इस शाम महफिल में चार चांद लगा दिए। सो मैं तो बस कुछ लाइनें ही कहना चाहूंगी। हालत है अजब दीवानों की, अब खैर नहीं परवानों की, अंजाम मोहब्बत क्या कहिए, लय बड़े लगी बढ़ने लगी अरमानों की। नगमों से बरसती हैं मस्ती, छलके हैं खुशी के पैमाने, आज ऐसी शाम बहारें आई हैं, कल जिनके बनेंगे अफसाने। आज का रंग और ये महफिल, दिल भी है यहाँ दिलदार भी, आंखों में कयामत के जलवे, सीने में सुलगता प्यार भी। और निजामी बंधु के बारे में मैं क्या कहूँ, दे आर नॉट जस्ट सिंगर्स, दे आर एब्सोल्यूट फिनोमेना बाय देमसेल्व्स एंड अ लेगेसी। सो इसके पहले कि मैं यहाँ अंत करूँ, स्वामी जी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी अगर आप चार लफ्ज कहना चाहें तो। थैंक यू रितु। उस्ताद चांद निजामी जी, शदाब फरीदी निजामी जी, सोहराब फरीदी निजामी जी, आज निजामी भाई लोगों ने आग ऐसी लगाई कि मजा आ गया। आई थिंक यू नो आई एम टोटली यू नो सो फुल ऑफ लव एंड अटेंशन। आपकी आवाज और आपके अंदाज में एक बहुत गहरा मोह है। ये वही मोह है जिसे हम भी और आप भी जुड़े हुए हैं और ये मोह हमारे माता पिता परिवार का मोह है। ये वही मोह है जो आपके घराने में साफ झलकती है, जैसे आप लोग एक साथ बैठे हैं, जिस तरह से आप लोग
भाई चाचा दोस्त सब एक साथ कितने एक एक लय में गाना गा रहे हैं, ये वही मोह दिखता है। ये जो शब्द है घराना, कितनी खूबसूरत शब्द है घराना, और इसमें इसमें एक मिठास है, एक मोह है जो हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है इमोहा, उसके बीच में मोह, मोहब्बत जो कहते हैं, मोहब्बत अपने बड़ों से, अपने बुजुर्ग से, अपने एल्डर से, और आज आपने अपने अपने शब्द से, अपनी आवाज से इसको पूरा बांध दिया है। तो मेरे प्यारे इमोहा के अंकल आंटी डियर फ्रेंड्स, इमोहा एल्डर आवर में आपका स्वागत है। आई नो ऑल ऑफ यू हैव रियली एंजॉयड टुडेज इवनिंग इमोहा एल्डर आवर में, आपने बहुत अच्छा आज एक्सपीरियंस किया है। एक सवाल है आप लोगों के लिए कि ये इमोहा एल्डर है, एल्डर केयर आवर आवर क्यों है, क्यों कर रहे हैं हम लोग, भले क्यों हम लोग एक घंटा हर दिन बुजुर्ग के नाम दे रहे, क्यों कर रहे हैं, क्यों करें हम ये एक घंटा हर दिन, क्यों हर मंगलवार से शनिवार तक अलग अलग प्रोग्राम्स आपके सामने पेश करें, क्यों कर रहे हैं हम ये? क्योंकि उनके बिना जिंदगी अधूरी है, क्योंकि हम जो भी हैं उन्हीं के आशीर्वाद से हैं, क्योंकि हम कर सकते हैं, क्योंकि हमारे में अभी वो शक्ति है कि हम अपने माँ बाप की टेक केयर कर सकते हैं, देखभाल कर सकते हैं। ये जो कोविड है, कोविड में बहुत सारे हमारे प्यारे बुजुर्गों की बहुत दिक्कतें आई हैं, बहुत लोगों की जान भी गई है। तो मेरी गुजारिश है कि मेरे हम उम्र के जितने भाई लोग हैं यहाँ पे, बहन लोग हैं, कि अगर आपके पिता या माता जीवित है तो ये बहुत खुशी की और बहुत खुशकिस्मती की बात है कि आप अपने घर में आप ही सिकंदर हैं। तो आइए वादा करते हैं कि हम अपने बुजुर्ग को खुश रखेंगे, उनकी खिदमत करेंगे और हर दिन एल्डर आवर में उनके साथ समय बिताएंगे, और उनकी जो भी जरूरत हो, चाहे कोई भी ख्वाहिश हो, छोटी छोटी ख्वाहिश होती है हमारे इमोहा में जो एल्डर्स हैं, उनके ऐसी ऐसी छोटी छोटी प्यारी प्यारी ख्वाहिश होती है जो इमोहा में हम कोशिश करते हैं कि हम पूरा करें उनकी ख्वाहिश, तो ये इमोहा के साथ पूरा करेंगे। निजामी भाई लोगों को इमोहा की तरफ से बहुत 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 धन्यवाद। आप लोग सलामत रहें, खुश रहें और हमसे जुड़े रहें। मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। थैंक यू सो मच। थैंक यू रितु। थैंक यू सो मच। विद दिस वी विल क्लोज द डे टुडे। अगेन नेक्स्ट ट्यूजडे एल्डर आवर पे वी विल कम बैक अगेन। टिल देन प्लीज स्टे सेफ, एंजॉय योरसेल्फ, एंड एनीथिंग एनी टाइम यू नीड एनी सपोर्ट प्लीज फील फ्री टू कॉल अस। थैंक यू सो मच। गुड नाइट। थैंक यू।